और अब बात खौफनाक कफ सिरप कांड की, जिसमें मासूमों की मौत का आंकड़ा लगातार बढ़ता जा रहा है। मामला सर्वोच्च अदालत तक भी पहुंच चुका है इंसाफ की आस के साथ, लेकिन बड़ा सवाल यही कि क्या इस खौफनाक कांड के गुनहगारों को सजा मिल पाएगी। ये उन 21 मासूमों की जिंदा तस्वीरें हैं जो अब इस दुनिया में नहीं हैं। देशभक्ति का वो मासूम जज्बा अब दम तोड़ चुका है। पूजा करने का ये प्यारा अंदाज मौत की नींद सो चुका है। शादी और पार्टी में डांस की वो मस्ती अब सिर्फ वीडियो तक सीमित है। वो मासूम खिलखिलाहट, सर्दियों की तफरी की आदत अब बस परिवार की यादों का हिस्सा है। ये सेहतमंद बच्चे मौत के कफ सिरप के शिकार हुए हैं। दवा जान बचाती है, लेकिन ये ऐसी दवा थी जो इन मासूमों को मौत का दर्द दे गई। जिस आंगन में इन बच्चों की खिलखिलाहट गूंजती थी, वो अब सूना है। बैतूल का कबीर उन्हीं बच्चों में शामिल था, जिसकी जिंदगी मौत के सिरप ने ले ली। परिवार में गमजदा दादी के आंसू थम नहीं रहे। तो मेरा बच्चा तो मिल नहीं पा रहा है साहब, आप क्या करेंगे? मेरा इतना सुंदर लड़का था, मेरा नाती खत्म हो गया, आप क्या करेंगे? क्या बुलाती थी आप? दो राज्यों में कफ सिरप का कहर बरपा है। सबसे ज्यादा मौत मध्य प्रदेश में हुई है। परिवार को भरोसा नहीं हो रहा। बात करते करते दर्द झलक उठता है। मेडिकल में रेफर करने के बाद वो 24 घंटे वहाँ पर रहा। इसके बाद उसने अपनी सांसें छोड़ दी। बस यही है डॉक्टर ने हमको अंधेरे में रखी। डॉक्टर की ना जाने कौन सी दवाई के कारण हमारे बच्चे को पेट में तकलीफ हुई और उसके बाद उसकी किडनी का काम करना बंद कर दिया। कफ सिरप से बच्चों की मौत पर पूरे देश में बवाल मचा हुआ है। पीड़ित परिवार पूरे मामले में सख्त एक्शन की मांग कर रहा है। यानी डॉक्टर्स को सजा होनी चाहिए, खासतौर पे कंपनी जो बना रही है को भी होना चाहिए, कंपनी को भी होना चाहिए, सबको होना चाहिए। डॉक्टर बिना क्वालिटी चेक करे कैसे दवा लिख रहे थे? सबको होना चाहिए। एमपी और राजस्थान में हुए कोल्ड सिरप कांड का असर पूरे देश में हो रहा है। 5 राज्यों में कफ सिरप कोल्ड ड्रिफ्ट को बैन कर दिया गया है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई गई है। मामले की सीबीआई जांच कराने और देश भर में दवाओं की सुरक्षा व्यवस्था की जांच की मांग की गई है। राजस्थान में कफ सिरप से बच्चों के मौत के मामले में चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि जांच में केसन्स फार्मा कंपनी के 42 सैंपल फेल हुए थे, लेकिन ड्रग डिपार्टमेंट का कहना है कि कफ सिरप में मौजूद सॉल्ट डेक्स्ट्रोमेथोर्फन से किसी की भी मौत नहीं हुई। जांच में सभी सैंपल सही पाए गए। हम कुछ आउटलेट्स पे भी वी आर टेकिंग सैंपल्स एंड जो लिक्विड फॉर्मुलेशंस जो भी राजस्थान में आते हैं उनके लिए मैन्युफैक्चरर को ही इन्फॉर्म कर रहे हैं कि उनका जो स्टॉकिस्ट होता है कि पहले उसको अपने एंड से टेस्ट करके हमें बताएं। बाहर के राज्यों के भी सेम इंस्ट्रक्शन उस वीसी में दिया गया है कि सारे अपने अपने राज्यों में जो मैन्युफैक्चरर उनका इंस्पेक्शन करने के लिए। 2 राज्यों में हुए कफ सिरप कांड ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। हर देशवासी यही जानना चाहता है कि कफ सिरप में जहर कहां से आया। कफ सिरप 100% सुरक्षित है, इसका भरोसा कौन देगा? गुनहगारों को सजा मिल पाएगी? टीम न्यूज़ नेशन। जहां भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।